एक वक्त ऐसा आता है कि आप मंजिल की फिक्र नहीं करते, आप रास्तों से मोहब्बत करने लगते हो, सफर का मजा लेने लगते हो, हर मोड़ से आपको इश्क होने लगता है और आप बस हवाओं के साथ बहने लगते हो। शायद जिंदगी यही है, कहां पहुंचना है, क्या होगा, वहां की फिक्र क्यों करें, क्यों ना अभी जो यहां है इसका मजा ले। इन रास्तों में, इन हवाओं में यही तो खो जाना है, शायद ये खो जाना ही असल पाना है।